गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, यू ऑल आर वेलकम इन ग्रेड 6 सब्जेक्ट मैथ्स. टॉपिक एक्सरसाइज 10.1 कंटिन्यू. स्टूडेंट प्लीज ओपन पेज नंबर 213. टिल क्वेश्चन नंबर 10 वी हैड डन इन प्रीवियस सेशन. Our session starts from question number 11. Question number 11, please write down. A piece of string is 30 centimeter long. What will be the length of each side if a string is used to form a square, a equilateral triangle and a regular hexagon, right? So here is the solution. As per question, length is 30 centimeter. So first of all, we have to find out the perimeter of a square. So perimeter of string used in a square, that we know the formula, 4 multiplied by length. So 4 multiplied by 30. So 4 threes are 12 and 1 0 we put. So total perimeter 120 centimeter. In equilateral triangle, you see, length 30 centimeter each. So perimeter of equilateral triangle means sum of the boundaries. So AB plus BC plus AC as given in figure, or you can write 3 into length because this is equilateral triangle. So AB plus BC plus AC, 30 plus 30 plus 30, that is 90 centimeter. Third one, perimeter of regular hexagon. Now regular means all the sides are equal, and hexagon means total how many sides? 6 sides. So perimeter of regular hexagon, use string, that is 6 multiplied by length, 6 multiplied by 30, that is equal to 6 threes are 18 and 1 0 that we put. So 180 centimeter. So here question number 11 is over. Question number 12. Two sides of triangle 12 cm and 14 cm. The perimeter of the triangle is given 36 cm. What is the third side? So this is the answer. You see, first of all, you draw the triangle, rough figure with the use of scale. Perimeter 36 cm is given. So I have to write in the middle. Any two sides are given. Here I am putting the alphabets A, B, C, giving the names. Suppose two sides AB and AC is given. So I have to find out BC. So first of all, I am using my formula. Perimeter of triangle is equal to AB plus BC plus AC. Now, perimeter is given 36 centimeter. Two lengths are given. AB is equal to 12. BC that I have to find out, and 14 centimeter. So total 12 plus 14, that is equal to how many? 26. So BC is equal to what? You have to subtract it from 36. So BC is equal to A 26. When it goes to this side, then it becomes plus, become minus. Okay, so 36 minus 26, that is equal to 10. 10 centimeter. So the third side BC is equal to 10 centimeter. Like this way, you can count this sum. Move to example number 13. As you see, example number 13, find the cost of fencing of a square park, a side to 50 meter at the rate of 20 per meter. Per meter means perimeter, correct? And per square meter means area. So always you remember, per meter when rate is given, it means you have to find out perimeter. Now here the find the cost of fencing a square park. So here we have to find out, to fencing means boundary. So we have to find out first the perimeter of square. So what is the formula of perimeter of square? See, it is here the answer. Square park is there, length is 250 meter. So perimeter of square park, that is 4 multiplied by L, 4 multiplied by 250, 25 4s are 100 and then 10 you put. So 1000 meter.
here we have to find out the perimeter. Sorry, perimeter that we have found, right? Perimeter we have found. Now we are going to find out the cost. To find the cost of fencing, what is rate is given? 1 meter 20 rupees per meter, means 1 meter is equal to 20 rupees cost. Therefore our total perimeter, how many? 1000 meters is equal to how many? So 20 into 1000, correct? Ye aapko malum hai na, 20 into 1000 upon 1. So 20 into 1000, 2 ones are 2, and how many 0? 1, 2, 3, 4. 4 zeros you have to put. So means 20,000 rupees are cost. So the cost of fencing of square park is 20,000 rupees. Question number 14, question number 15 and 16, that is for you to find the homework, correct? Now, question number 70, move to question number 70. Student, question number 17, you see, observe the figure number 10.7. Avneet buys 9 square paving slabs, each with side 1 upon 2 meter, means paving blocks, paving slab. बराबर, यहां आपको ये स्क्वायर पेपर दिया है, राइट? तो क्वेश्चन में भी ये स्क्वायर के फॉर्म में आपको ये क्वेश्चन पूरा दिया जाएगा, एंड यू हैव टू फाइंड आउट द पेरिमीटर. ही लेज देम इन द फॉर्म ऑफ स्क्वायर. बराबर, तो आप देखो हियर स्मॉल स्क्वायर आर देयर, एंड दैट स्मॉल स्क्वायर इट इज 1 सेंटीमीटर स्क्वायर. So, first of all, what is the perimeter of his arrangement, figure number 10.71? Ab dekho, in figure number 10.71 part, how many total square are used in this square? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and 9. So, 9 square are used in first figure. So, you count like this way, length of each स्क्वायर पेविंग स्लैब कितना लेंथ है? 1/2 meter साइज. सो पेरीमीटर ऑफ, फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू फाइंड आउट द वन स्क्वायर पेविंग स्लैब का आप पेरीमीटर ढूंढो. सो 4 मल्टीप्लाई बाय एल, सो 4 × 1/2. 4 × 1/2 मीन्स वॉट? 4 × 1/2 मीन्स 2 × 2 = 4. यू कैन कैंसल दिस लाइक दिस वे, 2 × 1 = 2, 2 × 2 = 4. सो ऊपर न्यूमरेटर में क्या रहा? 2 × 1 = 2, डिनोमिनेटर में 1, 2 तो कैंसिल हो गया. सो 2 मीटर मींस पेरिमीटर ऑफ 1 स्क्वायर पेविंग स्लैब इज 2 मीटर. बट एज पर फिगर, जैसे हम मैंने अभी बताया कितने स्क्वायर टोटल थे इन दैट फिगर नंबर 10.71, वी हैव काउंटेड 9 स्क्वायर, राइट? सो नाउ अवनीत बाय टोटल 9 स्क्वायर पेविंग स्लैब्स. So, 1 paving slab is equal to how many area just now we have found? 2 meter. Therefore, 9 paving slab is equal to 9 × 18 meters. Now, in B case, you see how many total square used in this cross? 1, 2, 3, 4, 5. And here, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and 9. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and 9. Total 9 paving slab square is used. The question is like that. Shari does not like his arrangement, so she gets him to lay them out like a cross. So what is the perimeter of her arrangement? Figure number 10.72. So as per we have done that 1 paving slab perimeter is 2 meter, correct? So now, but Shari does not like that arrangement. Now her arrangement is cross. So again we count that total paving slab to prepare
that cross total. So to prepare the cross, it covers total 9 paving slab. So the same, 1 paving slab is equal to 2 meter, therefore 9 is equal to 18. So in both the cases, to prepare square end and to prepare this, the paving slabs is total same, not more, not less. So perimeter in both the cases are equal. So our third question, which has greater area? So what is your answer? No one has greater area, both are, which has greater perimeter, sorry. So both have same perimeter. Now D, Avnit wonders if there is a way of getting an even greater perimeter. Can you find a way of doing this? The paving slab must meet along the complete edges if they cannot be broken. Here you see the C answer is both are equal perimeter, and in D, yes, we can find any number of paving slab used for the different pattern. It is the easiest way to find the total perimeters, correct? Now next point, our next point is area. Definition, the amount of surface enclosed by a closed figure is called area. You see triangle, square, rectangle, this irregular surface, this is also irregular surface. We have to cover the space and enclose this. This is area. And in previous chapter, we have, in previous topic we have done, perimeter means this, perimeter means boundary only, length of the boundary. But now area means we have to measure the space covered. That's why I am putting this slanting line. Space covered area we are doing. We are measuring space cover area. That's why we have to measure. Our topic is area. So the amount of surface, this surface enclosed by closed figure, it is known as area. And this can be find by following method. So to find area of any object, we use square paper or graph paper to find out the area enclosed by given figure. So use the following method and prepare table. Page number 214 and 215. Student, let's we count from example number 10. Find the area of shape shown in figure 10.10. Here you see, like this way graph paper is given, or that in that square paper, correct? You can say square paper or you can use graph paper, but here we use square paper, right? Equal squares are there having 1 centimeter size, 1 centimeter length and breadth. So one square unit means ek ka ek hai, right? We suppose if it is, first of all, this is question, right? This question is given. So now this figure included how many space, how many square total? So 1, 2 and 3, 3 total fully filled square kitne hai? 3 hai, right? So here we write down fully filled square 3. Half kitne hai? Half square filled kitne hai? This is half square filled. 1, 2, 3. Correct? So half filled square is 3. Fully filled square is 3. So first of all, find the area of the shape shown in figure 10.10. Observe the figure. Count the fully filled squares. तो टेबल में पहले आप 1, 2, 3 कॉलम बनाना है, कवर्ड एरिया, नंबर ऑफ स्क्वायर एंड एरिया एस्टिमेट्स गिवन इन स्क्वायर यूनिट्स, बराबर? एरिया इज ऑलवेज मेजर्ड इन स्क्वायर यूनिट्स, मीन्स स्क्वायर मीटर, इफ इट इज गिवन इन मीटर स्क्वायर मीटर, इफ इट इज गिवन इन सेंटीमीटर स्क्वायर सेंटीमीटर, करेक्ट? सो नाउ यू सी,
फुल्ली स्क्वायर स्क्वायर हाउ मेनी, थ्री, सो थ्री इंटू वन, फुल स्क्वायर यानी एक स्क्वायर 1 स्क्वायर मीटर का, राइट? सो वन ऐसे कितने स्क्वायर है, थ्री, तो थ्री वन जा थ्री, करेक्ट? चलो, हाफ फिल स्क्वायर कितने पाए गए, हमने काउंट किया थ्री, थ्री हाफ फिल स्क्वायर है, सो थ्री इंटू वन अपॉन टू, तो कैसे रहेगा, थ्री वन जा थ्री अपॉन टू, बराबर? अभी ये टोटल एरिया कितना आया, फोर इंटीजर वन अपॉन टू यूनिट्स, कैसे आया, दैट्स वी आर गोइंग टू सी द मेथड. सो इट कैन बी काउंट लाइक दिस वे, टोटल एरिया इज इक्वल टू थ्री प्लस थ्री अपॉन टू, करेक्ट? फुल्ली स्क्वायर कितना है, थ्री, थ्री अपॉन टू हाफ फिल स्क्वायर है. अभी थ्री प्लस थ्री अपॉन टू दैट यू हैव स्टडीड इन दिस एडिशंस, फ्रैक्शन ऑफ एडिशन दैट यू हैव स्टडीड. तो यहां देखो आप, थ्री अपॉन वन और थ्री अपॉन टू, डिनोमिनेटर्स आर डिफरेंट, सो वी टेक एलसीएम, एलसीएम ऑफ वन एंड टू, बराबर? सो टू यहाँ टू है तो वन, तो इधर इट इज कंप्लीट, सो टू वन जा टू एंड वन, सो एलसीएम इज टू इंटू वन, दैट इज टू, एलसीएम टू. चलो, डिनोमिनेट, एलसीएम मीन्स टू कन्वर्ट डिनोमिनेटर इंटू सेम नंबर, यहाँ डिफरेंट नंबर है तो अभी सेम हो जाएगा. देखो वन हाउ मेनी इज आर टू, एलसीएम कितना है, टू, वन टू जा टू, टू हाउ मेनी जा टू, वन जा, तो ये लगा दीजिए, फिर ये टू को ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करो. यहाँ देखो थ्री मल्टी स्क्वायर क्यों किया, ये नंबर को आपको ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करना है, थ्री इंटू टू वन इंटू टू प्लस, बराबर? एलसीएम में यही सीखा था, नहीं है तो आप देख लो पहले वो फ्रैक्शन का चैप्टर फिर से. सो थ्री इंटू वन, टू इंटू वन, तो क्या हो गया, देखो अभी सेम लाइक फ्रैक्शन हो गए, थ्री टू जा सिक्स अपॉन टू प्लस थ्री अपॉन टू, सो नाउ इट बिकम्स डिनोमिनेटर्स आर सेम, सो टू डिनोमिनेटर टू लिखो और ऊपर सिक्स प्लस थ्री, दैट इज नाइन अपॉन टू. नाउ दिस नाइन अपॉन टू कन्वर्ट इन टू मिक्स फ्रैक्शन, नाइन अपॉन टू ऐसे डिविजन करो यहाँ, है ना, नाइन अपॉन टू, टू फोर जा एट, फिर यहाँ लिख दो, टू का नीचे टू लिख दो, टू बराबर ये फोर यहाँ लगा दो और ये रिमाइंडर ऊपर लगा दो, तो क्या बन गया, फोर इंटीजर वन अपॉन टू, टू फोर जा एट प्लस वन नाइन, सो फोर इंटीजर वन अपॉन टू स्क्वायर यूनिट्स, बराबर? ऐसे आया आंसर. सो दैट आंसर यू कैन राइट डाउन ओवर हियर, टोटल एरिया इज इक्वल टू फोर इंटीजर वन अपॉन टू यूनिट्स. मूव टू एग्जाम्पल नंबर 11, बाय काउंटिंग स्क्वायर एस्टिमेट द एरिया ऑफ द फिगर 10.9b. Now you see here, you count, you observe this figure. In this figure we find fully squared, we find half square exactly, half field square, we find more than half field square, we also find less than half field square, right? तो यहां आपका टेबल ऐसे बनेगा, कवर्ड एरिया, नंबर, एरिया एस्टिमेट, स्क्वायर यूनिट्स. फुल्ली फील्ड स्क्वायर कितने हैं, तो फुल्ली फील्ड स्क्वायर आप यहां से काउंट करो, बराबर? ये वन टू, ये तो दूसरा है, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट नाइन टेन इलेवन, बराबर? इलेवन फुल्ली स्क्वायर है, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट नाइन टेन इलेवन, हाँ इलेवन फुल्ली स्क्वायर है, बराबर? सो राइट डाउन हियर, फुल्ली फील्ड स्क्वायर इलेवन, हाफ फील्ड स्क्वायर कितने हैं, तीन है, तीन एग्जैक्टली हाफ, तो एग्जैक्टली हाफ कितने हैं, तीन है. देखो then you have to write down half field square 3, 3 into 1 upon 2, more than half field square कितने हैं, 7, यानी half से ज्यादा field है वो 7 square है, जैसे half से ज्यादा है वो, तो वो count करो आपको 7 मिलेंगे, half से ज्यादा. here you can see हाफ से ज्यादा है, ये देखो हाफ से ज्यादा है, हाफ से ज्यादा, हाफ से ज्यादा,
ये भी हाफ से ज्यादा, ये देखो लेस देन हाफ फील्ड स्क्वायर, ये लेस देन हाफ में आएगा, लेस देन हाफ में आएगा, ये तो फुल्ली है सॉरी, नहीं ये लेस देन हाफ में आएगा, ये भी लेस देन हाफ में आएगा, नहीं ये तो मोर देन हाफ फील्ड है, ये लेस देन हाफ फील्ड में आएगा, लेस देन हाफ फील्ड में आएगा, ऐसे तो वो फाई है राइट, लेस देन हाफ फील्ड फाई है। अभी देखो नाउ यू स्टूडेंट, कवर एरिया नंबर ऑफ स्क्वायर फुल्ली फील्ड स्क्वायर कितने हैं, 11, सो आंसर 11 इंटू 1 फुल्ली है इसलिए 11। चलो हाफ फील्ड स्क्वायर कितने हैं, 3, तो 3 इंटू 1 हाफ, 3 वन जा 3 अपॉन कुछ नहीं यानी 1, तो 2 वन 3 अपॉन 2। मोर देन हाफ फील्ड स्क्वायर कितने हैं, 7, तो 7 इंटू 1 7, मोर देन हाफ है तो उसको 1 से ही मल्टीप्लाई कर दो, लेकिन लेस देन हाफ फील्ड है ना, कितने स्क्वायर है, 5, तो उसको 0 रख दो। क्यों, ये 0 कैसे आया, 0 कैसे आया, तो 5 है बराबर, 5 इंटू 0 इज इक्वल टू 0 राइट, सो नाउ टोटल एरिया इज इक्वल टू 19 इंटीजर 1 अपॉन 2 स्क्वायर मीटर, कैसे आया ऐसे, टोटल एरिया कितने, पहला 11 प्लस 3 अपॉन 2 प्लस 7, चलो 11 मीन्स 11 अपॉन 1, 3 अपॉन 2, 7 अपॉन 1, डिनोमिनेटर्स आर डिफरेंट सो वी टेक एलसीएम, एलसीएम कितना आया 2, हियर आई हैव फाइंड आउट द एलसीएम राइट, 1 2 1 सो 2 वन जा 2, 2 वन जा 2 एलसीएम 2, यहां 2 लाने के लिए 1 इंटू 2, 2 तो है ही, तो 2 मल्टीप्लाई बाय 1 तो 2 आएगा, यहां 1 इंटू 2 तो 2 आएगा। अभी ये जो सर्कल्स में है उसको ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दो, ये देखो 11 इंटू 2 1 इंटू 2, 3 इंटू 1 2 इंटू 1, 7 इंटू 2 1 इंटू 2, इक्वल डिनोमिनेटर हो गया। एलसीएम का मतलब ही है टू कन्वर्ट, इफ द डिनोमिनेटर्स आर डिफरेंट देन एंड देन वी टेक एलसीएम टू कन्वर्ट देम इनटू इक्वल डिनोमिनेटर, हो गया। सो 22 प्लस 3 प्लस 14 अपॉन 2 कितना हो गया, 39 अपॉन 2, 39 अपॉन 2 सिंपल फ्रैक्शन है, उसको मिक्स में कन्वर्ट करो, 39 अपॉन 2, 2 वन जा 2 19, 2 नाइन जा 18, सो हियर 19 राइट, यू सी 2 देन 19 बराबर, 19 इंटीजर 1 अपॉन 2, 19 टू जा 38 प्लस 1 39 अपॉन 2 स्क्वायर यूनिट, सो ऐसे 19 इंटू 19 इंटीजर 1 अपॉन 2 स्क्वायर यूनिट्स आया। तो ऐसे ही मेथड से आपको ये सब करना है करेक्ट। सो डियर स्टूडेंट्स यू कैन काउंट रिमेनिंग, दैट इज एग्जाम्पल नंबर 12 पेज नंबर 215, ऑब्जर्व द फिगर 10.9 ए एंड प्रिपेयर टेबल एज पर टेक्स्ट बुक, होमवर्क में करना है। एच डब्ल्यू एक्सरसाइज 10.2 क्वेश्चन नंबर 1 ए टू एन ऑल द फिगर्स दैट यू हैव टू डू इन होमवर्क राइट, ओके सो टिल हियर टुडे अप टिल हियर वी हैव डन दिस, ओके। ओके नेक्स्ट पॉइंट दैट इज फॉर्मूला, फॉर्मूले राइट, फॉर्मूला मीन्स वन फॉर्मूला, इफ मोर देन वन फॉर्मूला इज देयर इट्स प्लूरल फॉर्म इज फॉर्मूले, एरिया ऑफ रेक्टेंगल इज इक्वल टू लेंथ मल्टीप्लाई बाय बी, यू कैन फाइंड यूजिंग दिस फॉर्मूला मेथड एल मल्टीप्लाई बाय बी। अभी हमने वो स्क्वायर मेथड से किया बराबर, ये फॉर्मूला मेथड से, एरिया ऑफ स्क्वायर इज इक्वल टू व्हाट इज द फॉर्मूला ऑफ एरिया ऑफ स्क्वायर, एल इंटू एल, तो पेरीमीटर क्या था 4 इंटू एल, एरिया ऑफ रेक्टेंगल एल इंटू बी व्हाट इज द व्हाट वाज द पेरीमीटर 2 इंटू एल प्लस बी, सो मेक द डिफरेंस प्लीज कीप इन माइंड, सो यूज फॉर्मूला मेथड एंड कैलकुलेट एरिया ऑफ रेक्टेंगल एंड स्क्वायर। दिस टेबल इट इज इन द फॉर्म ऑफ क्वेश्चन, फिगर लेंथ एंड ब्रेथ इज गिवन। नाउ फर्स्ट ऑफ ऑल स्क्वायर तो 5 मीटर, स्क्वायर में लेंथ ही आता है, ब्रेथ नहीं दिया है। रेक्टेंगल लेंथ इज 15 मीटर, ब्रेथ इज 10 मीटर। अनदर रेक्टेंगल लेंथ इज 10 सेंटीमीटर, ब्रेथ इज 3 सेंटीमीटर, स्क्वायर 7 सेंटीमीटर। सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी फाइंड आउट द
फर्स्ट सेकंड थर्ड एंड फोर्थ। यू सी फर्स्ट वन इट इज स्क्वायर सो लेंथ इज 5 मीटर। आई एम पुटिंग द रफ फिगर 5 मीटर फाइव सो एरिया ऑफ स्क्वायर इज इक्वल टू वॉट एल मल्टीप्लाई बाई एल। वेरी सिंपल सो 5 मल्टीप्लाई बाई 5 दैट इज 5 5 25। यहाँ आपको क्या लिखना है स्क्वायर मीटर। पेरीमीटर में क्या लिखते थे सिर्फ मीटर बट यहाँ स्क्वायर इंटू मीटर। वट इज द एरिया यूनिट स्क्वायर इंटू यूनिट मीन स्क्वायर मीटर। अगर इफ इट इज गिवन इन सेंटीमीटर वी हैव टू राइट डाउन स्क्वायर इंटू सेंटीमीटर लाइक दिस। यू सी सेकेंड में रेक्टेंगल है लेंथ इज गिवन ब्रेथ इज गिवन 15 मीटर 10 मीटर एरिया ऑफ रेक्टेंगल फॉर्मूला एल इंटू बी 15 इंटू 10 15 इंटू 10 मल्टीप्लाई करिए 15 इंटू 15 एंड जीरो रख दीजिए 150 स्क्वायर मीटर। ओके थर्ड वन लेंथ इज इक्वल टू 10 सेंटीमीटर ब्रेथ इज इक्वल टू 3 सेंटीमीटर सो एरिया ऑफ रेक्टेंगल इज इक्वल टू लेंथ मल्टीप्लाई बाय ब्रेथ। नाउ दिस इज गिवन इन सेंटीमीटर यूनिट राइट सो 10 थ्री आर 30 स्क्वायर सेंटीमीटर। ओके फोर्थ वन लेंथ इज इक्वल टू 7 सेंटीमीटर सो एरिया ऑफ स्क्वायर इज इक्वल टू लेंथ इंटू लेंथ सो 7 इंटू 7 49 7 7 जा 49 स्क्वायर सेंटीमीटर। ओके नाउ हियर एग्जाम्पल नंबर 13 एग्जाम्पल नंबर 14 दैट यू हैव डू इन द फॉर्म ऑफ होमवर्क एंड एक्सरसाइज 10.3 क्वेश्चन नंबर 1, 2 एंड 3 इट इज एच डब्ल्यू। सो टिल हियर वी हैव डन टूडे सो हैव ए नाइस डे एंड गुड बाय थैंक यू।